दोस्तों मेरे पास एक डीवीआर है हिकविजन का। और दोस्तों इसमें जो बीप का एरर आ रहा है आप सुन सकते हैं। तो दोस्तों इस टाइप से आपके बीप का साउंड आ रहा है। और यहाँ दोस्तों आप देख सकते हैं कि आपको यहाँ जो रेड कलर का साइन आता है वो भी नहीं आ रहा है। तो वो दोस्तों रिकॉर्डिंग का साइन होता है। तो ऐसी कंडीशन में दोस्तों सबसे पहले आपको चेक करना है कि आपकी हार्ड डिस्क डिटेक्ट हो रही है या नहीं। तो आपको मेनू में जाना है और यहाँ कॉन्फ़िगरेशन में जाना है। कॉन्फ़िगरेशन में जाके दोस्तों आपको यहाँ रिकॉर्ड में जाना है और यहाँ स्टोरेज में जाना है। तो यहाँ दोस्तों आप देख सकते हैं कि यहाँ नॉट एग्जिस्ट लिखा हुआ आ रहा है और लोकल 0 MB लिखा हुआ आ रहा है। इसका मतलब है दोस्तों आपके हार्ड डिस्क है वो लगी हुई तो है लेकिन दोस्तों डिटेक्ट नहीं हो रही। तो ऐसी कंडीशन में दोस्तों आपकी हार्ड डिस्क भी खराब हो सकती है और आपके डीवीआर में भी प्रॉब्लम हो सकती है। तो सबसे पहले आपको दोस्तों हार्ड डिस्क चेंज करने से पहले आपको डीवीआर को चेक करना है। जो रेड कलर का साइन आना चाहिए वो भी नहीं आ रहा है। तो सबसे पहले आपको हार्ड डिस्क चेंज करने से पहले आपको डीवीआर का एडेप्टर चेक करना है। तो डीवीआर का एडेप्टर चेक करने के लिए हम एक बार डीवीआर के एडेप्टर को चेंज करेंगे और उसके बाद देखेंगे कि आपके हार्ड डिस्क डिटेक्ट हो रही है या नहीं। तो मैंने डीवीआर के एडेप्टर को यहाँ बाहर निकाला और आप देख सकते हैं कि ये 12 वोल्ट और 1.5 एम्पियर का है। और डीवीआर में हार्ड डिस्क लगी हुई है और डीवीआर भी 12 वोल्ट 1.5 एम्पियर का है। अब दोस्तों कई बार एडेप्टर जो वीक हो जाता है उसकी वजह से भी ये प्रॉब्लम आती है। तो मेरे पास एक दूसरा डीवीआर का एडेप्टर है और जब भी दोस्तों आपको ऐसी प्रॉब्लम आ रही है तो आपको जो इसका एडेप्टर है वो 12 वोल्ट 2 एम्पियर या 12 वोल्ट 3 एम्पियर ले लेना है। तो कई बार ऐसी प्रॉब्लम आती है कि डीवीआर का एडेप्टर वीक होता है तो हार्ड डिस्क डिटेक्ट नहीं होगी और बीप का साउंड आएगा और आपकी रिकॉर्डिंग भी नहीं होगी। तो मेरे पास एक ये 12 वोल्ट 3 एम्पियर का चार्जर है। 12 वोल्ट 3 एम्पियर का। तो हम इसको लगा के को चेंज करके आपको चेक करना है। तो हो सकता है कि आपके हार्ड डिस्क में आपके हार्ड डिस्क में प्रॉब्लम नहीं हो और आपके डीवीआर के एडेप्टर में प्रॉब्लम हो। तो ये इसका पुराना एडेप्टर। और अब दोस्तों हमने ये 12 वोल्ट 3 एम्पियर जो है वो लगाया है। पहले था वो 12 वोल्ट 1.5 एम्पियर का था। हमेशा दोस्तों आपके हार्ड डिस्क अगर 2 TB 3 TB 4 TB है तो आप एक अच्छा एडेप्टर ही यूज करें। 12 वोल्ट 3 एम्पियर 4 एम्पियर इस टाइप का एडेप्टर यूज करें ताकि इसको हार्ड डिस्क को प्रॉपर वोल्टेज मिल सके। तो दोस्तों आप देख सकते हैं कि ये जो रेड कलर का साइन है वो हार्ड डिस्क और रिकॉर्डिंग का साइन साइन है। और दोस्तों इसमें आपके हार्ड डिस्क डिटेक्ट हो गई है। इस साइन का मतलब है आपके डीवीआर में हार्ड डिस्क डिटेक्ट होगी। अब दोस्तों ये बीप का साउंड नहीं करेगा। तो यहाँ हम फिर से चेक करेंगे कि हार्ड डिस्क डिटेक्ट हुई या नहीं। तो यहाँ कॉन्फ़िगरेशन में जाएंगे, यहाँ रिकॉर्डिंग में जाएंगे और यहाँ स्टोरेज। तो दोस्तों आपकी जो हार्ड डिस्क की कैपेसिटी है वो भी शो कर रही है और आपके हार्ड डिस्क भी डिटेक्ट हो गई है। तो कई बार दोस्तों ऐसा होता है कि एडेप्टर की वजह से आपके डीवीआर में हार्ड डिस्क डिटेक्ट नहीं होती। तो सबसे पहले आपको जब भी हार्ड डिस्क डिटेक्ट नहीं हो रही है एडेप्टर चेंज करके देख लेना है। तो हो सकता है कि आपकी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाए। तो आई होप दोस्तों आपको ये अब आइडिया लग गया होगा कि जब भी हार्ड डिस्क डिटेक्ट नहीं कर रही हो तो सबसे पहले एडेप्टर को चेंज करना है। तो मिलते हैं एक नई टॉपिक के साथ। जय हिंद जय भारत।